नमस्कार दोस्तों, ये देखिए एक साथ दो मशीन चल रही है। दोनों पे ही अपना चैन स्पॉकेट बोर हो रहा है। ये 45 mm का बोर होगा और ये है आपका 65 mm बोर होगा। वो ऑटोमेटिक मशीन रनिंग कर रहा है, बोर हो रहा है एक साथ। थैंक यू दोस्तों।